क्या आप जानते हैं कि आज से 4000 साल पहले मिस्र में बिल्ली को मारने की सजा मौत थी। प्राचीन मिस्र में लोग मानते थे कि बिल्ली सिर्फ एक जानवर नहीं बल्कि एक देवी का प्रतिनिधि है। इस देवी को बास्तित कहा जाता था। इसे औरत के शरीर और बिल्ली के सिर के साथ दिखाया जाता था। वह देवी लोगों की सुरक्षा, बीमारियों से बचाव और दुश्मनों पर काबू पाने का प्रतीक मानी जाती थी। अगर कोई व्यक्ति बिल्ली को मारे या नुकसान पहुंचाए तो उसकी सजा मौत तक हो सकती थी। मतलब बिल्ली को चोट पहुंचाना ऐसा ही था जैसे कोई पवित्र व्यक्ति की बेअदबी कर रहा हो। कुछ लोग मानते थे कि बिल्ली इंसान की बदकिस्मती को खुशकिस्मती में बदल देती है, जबकि कुछ लोग अब भी यह मानते हैं कि बिल्ली के अंदर प्राचीन मिस्री जादू मौजूद है जो आज भी इंसान को हैरान करता है।